नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे बदलते मौसम में खांसी, खराश और गले के दर्द के बारे में। आपको क्या करना है, तवे के ऊपर पानी गर्म कर लें, उसमें थोड़ा स्वाद अनुसार नमक मिला लें और उसी नमक वाले पानी के साथ में थोड़ा सा गरारे करें और थोड़ा थोड़ा पानी उसमें से दोनों टाइम पी भी लें और साथ में अदरक का रस, शहद मिला करके चाटें। आपकी गले की खराश, खांसी में 100% फ़ायदा होगा। इसी तरह की वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें और लोगों को भी शेयर कर दें ताकि लोगों को इसका फ़ायदा हो सके। जय हिंद साथियों।